जरीन कार में चाचा आए हैं इनके बहरन से। कहाँ से आए हैं? चाचा इनके आए हुए बहरन से, तो इसकी वजह से हमें ये ट्रीट दे रहे हैं। आईफोन 66,000 की है। ये लगो रहे अपने तरह का है। इस वक्त भाई चाय आ चुका है, अली भाई चाय पी रहे हैं। हेलो अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ समीर अहमद। आज एक और नए वीडियो के साथ मिलते हैं। अभी हमें जाना है बाइक थोड़ा सा ट्यूनिंग वगैरह करवाना है, उसके जो ब्रश वगैरह ख़त्म है ये करवाना है। और मैंने 2 दिन पहले ऑयल वगैरह डाला तो बाइक बहुत गर्म हो रहा है, तो चलते हैं उसको दिखाते हैं क्या क्या मसला है। चलते हैं फिर इंशाल्लाह, पूरी वीडियो देखो, इंशाल्लाह मज़ा आएगा आपको। ये सुल्तान खड़ा हुआ है, चलते हैं। ब्रश शू ख़त्म है और आज मल्ली रो के आया तो बहुत ज़्यादा गर्म हो रहा था। अभी चलते हैं फिर उसको दिखाते हैं। ये फ़ैन है हमारा शादन। शादन क्या हाल है? ठीक हूँ। तबीयत सही है? इस वक्त हम लोग आ चुके हैं यासर ऑटो। तो ये हमारी बाइक की बारी है। इसके बाद सेट करवाना माशाल्लाह इनके पास एनी टाइम रश होता है। एक बाइक ये रहा, 2 ये खड़े हुए हैं, एक ये खड़ा हुआ, 3 वो सामने खड़े हुए हैं। अभी देखते हैं क्या मसला है। यही गाड़ी लग चुका है तो अभी ब्रेक शू वगैरह डालते हैं। ब्रेक शू भी ख़त्म है और गर्म भी हो रहा है। इसको तैयार करते हैं इंशाल्लाह। जुम्मे को चलते हैं लंबे में बलुचिस्तान वगैरह। ये जो है ये जेल चौरंगी के पास है। यहाँ जाओगे पिया भी करनी आता है, यहाँ जेल चौरंगी है। ये हमें सपोर्ट करते जाओ इंशाल्लाह। अच्छी जगह जाएंगे। बलुचिस्तान हो गया, जहाँ आबशार वगैरह होंगे, अच्छे जहाँ पॉइंटें होंगे इंशाल्लाह वहाँ तक जाएंगे। इसके ब्रश चेंज करते हैं। 2 दिन पहले मैंने ऑयल डाला था तो गाड़ी गर्म हो रहा है, ये भी चेक करते हैं। ये यासर ऑटो से, इसके पास हर चीज़ आपको मिलेगा। मॉडिफाई वगैरह करना है इसका भी सामान मिल जाएगा। ये ब्रश ये ख़त्म हो गया, ये भाई दूसरे डालना है। इनको माशाल्लाह 1 साल हो गया, अब जाके ख़त्म हुए। गाड़ी फुल होके हो गया, ये दुकान था। अभी चलते हैं गप्पार भाई के पास बर्गर लेने। तो बहुत मशहूर है पीआईबी में, जो ये आ गए इसके पास बर्गर लेते हैं घर के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह भाई बाइक के काम फुल होके हो गए। अभी हम लोग आए हैं घर पे, खाना वगैरह खा लिया। अभी चलते हैं जरीन खान होटल पे चाय वगैरह पीने। अभी दिखाता हूँ कौन कौन बैठे हुए हैं। मेरे में क्यूबी बैठा हुआ है, ये अफसुल्ला बैठा हुआ है, ये अमल लाशरी इस बैग, ये नजीब भाई बैठे हुए भाई, ये हमारे आदिल भाई बैठे हैं। चलते हैं अभी। कहाँ जाना? जरीन कार में चाचा आए हैं इनके बहरन से। कहाँ से आए हैं? चाचा इनके आए हुए बहरन से, तो इसकी वजह से हमें ये ट्रीट दे रहे हैं। आईफोन 66,000 की है। वाह अरे सुला जान वाह सुला को जान चीज कौन सा ले गया? आईफोन 66,000 भाई जा रहे अभी जरीन खान माशाल्लाह लाशरी। भाई इस वक्त हम लोग आ चुके हैं जरीन खान। तो भाई लगोर भी आ चुका है अभी। लगोर बड़ा लगोर है तो लगोर है जान। ये लगोर है अपने तरह का है। अरे लगो तो लगोर भाई अली भाई इस वक्त आ चुका है। क्या मसला हुआ है? उर्दू में समझाओ यार। भाई बोल रहे हैं फिरौन मेरा मामू का बेटा था। और चलो क्या आज जो है ना इसका चाचा है बहरन से, सही है। आईफोन 16 लेके आए। कौन सा आईफोन? ये पागल हो चुका है। टेलीमैक्स प्रो, टेलीमैक्स वो नया है या नहीं मिल रहा बाहर मुल्क में? जो आसान है इस वक्त भाई चाय आ चुका है, अली भाई चाय पी रहे हैं यार। भाई साथ कश लगा, कश मारो एक। अमल जान चाय इसका कैसा है? बेहतरीन भैया की है।
अली भाई चाय कैसा है? अच्छा है, जिंदगी में कभी कभी पीने वाले। अबे नहीं करे यार। भाई सबने चाय वगैरह पी लिया, तो अभी चलते हैं घर की तरफ। चाय माशाल्लाह ख़त्म, चाय का जवाब नहीं था। चलते हैं अभी घर की तरफ। अल्हम्दुलिल्लाह भाई घर पे आ चुके हैं, तो अभी चलते हैं। सुल्तान को दिखाता हूँ भाई, ये सुल्तान माशाल्लाह फुल रेडी है भाई। चैनल को लाइक सब्सक्राइब सपोर्ट करते जाओ, इंशाल्लाह अच्छी अच्छी जगह जाएंगे। तो आज मैंने ब्रेक शूज डाले हैं, थोड़ा शर्ट वर्क करवाया है। इसके अलावा आज ये लगाया है मडगार्ड के नीचे, ये रबर लगाया क्योंकि बहुत कीचड़ वगैरह आ रहा था यहाँ। अभी इंशाल्लाह 4-5 दिन के बाद लंबे टूर में जाएंगे इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह भाई हम लोग आ चुके हैं, तो आज का लोग ये एंड करते हैं, फिर अगले वीडियो में मिलते हैं। ओके, अल्लाह हाफिज़।